بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. اور ایکا کے باشندے بھی بڑے ظالم تھے، چنانچہ ہم نے ان سے بھی انتقام لیا اور ان دونوں قوموں کی بستیاں کھلی شاہ راہ پر واقع ہیں، اور حجر کے باشندوں نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا تھا اور ہم نے ان کو اپنی نشانیاں دیں تو وہ ان سے منہ موڑے رہے، اور وہ پہاڑوں کو تراش تراش کر بے خوف و خطر مکان بنایا کرتے تھے. آخر انہیں صبح صبح چنگھار نے آ پکڑا، اور نتیجہ یہ ہوا کہ کسی ہنر سے وہ کمائی کرتے تھے وہ ان کے کچھ کام نہ آیا. سورہ ہجر کی 78 سے لے کر کے 84 نمبر کی آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. ان آیات میں دو پیغمبروں کا تذکرہ کیا گیا ہے، ایک حضرت شعیب علیہ السلام اور ایک حضرت صالح علیہ السلام. یہ دونوں اپنے زمانے کے نہایت ہی برگزیدہ پیغمبر گزرے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اصحاب ایکا اور اصحاب مدین، مفسرین کہتے ہیں کہ اصحاب مدین اور اصحاب ایکا یہ دونوں دو قومیں تھیں، اور بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہ اصحاب ایکا الگ بستی کے رہنے والے تھے اور اصحاب مدین الگ بستی کے رہنے والے تھے. تو دو بستیوں کو بعض مفسرین کہتے ہیں یہ دو بستیاں تھیں. ان دونوں بستیوں میں جو قومیں بستی تھیں اور جو لوگ بستے تھے، ان قوموں کے اندر سب سے بڑی برائی اور سب سے بڑا جو جرم تھا ان کا جرم شرک کرنا تھا. اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب سے بڑا گناہ اور سب سے بڑا جرم جو ہے شرک ہے. اس جرم کے علاوہ اس قوم کے اندر دوسرا ایک جو بڑا جرم تھا، وہ جرم یہ تھا کہ یہ لوگ ناپ تول میں کمی کرتے تھے. لیتے تو برابر تھے لیکن دیتے وقت روتے تھے، کم کر کے دیتے تھے، ڈنڈی مار دیتے تھے. لینا برابر تھا اور دینا برابر نہیں تھا. حضرت شعیب علیہ السلام کو ان دونوں قوموں کی طرف، یعنی اصحاب ایکا اور اصحاب مدین کی طرف مبعوث کر کے بھیجا گیا. شعیب علیہ السلام نے ان کو شرک سے بھی روکا، اور یہ جو ڈنڈی مارتے تھے، ناپ تول میں کمی کرتے تھے، اس جرم سے بھی روکا. اس کے علاوہ بھی اس قوم کے اندر بڑے بڑے دوسرے جرائم تھے، چوری ڈکیتی کرنا، لوٹ مار کرنا، ڈرانا دھمکانا. یہ ساری برائیاں اور ساری اخلاقی خرابیاں اور عملی خرابیاں اس قوم کے اندر پائی جاتی تھیں. تو حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو بہت ہی روکا. شعیب علیہ السلام کی جو تقریر ہوتی تھی، وہ تقریر بڑی ہی دل پذیر تقریر ہوتی تھی اور بڑی ہی مؤثر تقریر ہوتی تھی. اس لیے علماء نے حضرت شعیب علیہ السلام کو خطیب الانبیاء کہا ہے، یعنی انبیاء کے خطیب تھے، بہت بڑے خطیب تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان دونوں قوموں کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا. شعیب علیہ السلام نے انتہائی کوشش کر ڈالی لیکن یہ لوگ مانے نہیں، اپنی غلطی پر، اپنے ذرائع پر یہ لوگ اڑے رہے. آخر میں اللہ تعالیٰ کو جب اس قوم کو ہلاک اور برباد کرنا مقصود ہوا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اسباب کو پیدا کیا، اور وہ یہ اسباب یہ پیدا کیا کہ شدت کے ساتھ 7 روز تک بڑی شدت کے ساتھ گرمی پڑی. اتنی گرمی پڑی کہ لوگ تہخانوں میں جا کر کے پناہ لیتے تھے، لیکن وہاں بھی سکون نہیں ملتا تھا، وہاں بھی چین کو نہیں ملا. ہر طرف انہوں نے کوشش کر ڈالی کہ کہیں آرام ملے. نہ ہوا چلتی تھی، نہ بارش ہوتی تھی، گھٹن محسوس ہونے لگی ان کو. تو تہخانوں میں جا کر کے یہ لوگ پناہ لینے پر مجبور ہوئے، لیکن وہاں بھی سکون نہیں ملا. 7 روز کے بعد آسمان پر بدلی ظاہر ہوئی، بادل ظاہر ہوا، تو ان لوگوں کو بڑی خوشی ہوئی کہ اب اس میں بارش ہوگی، گرمی سب لوگوں کو نجات ملے گی. تو یہ سب کی سب پوری قوم مل کر کے اس بادل کے نیچے گئی. اللہ تعالیٰ کو دیکھیے
अजाब देना मकसूद हुआ। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मामूली हवा चलती थी, मामूली बदली आती थी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे अनवर मुतगय्यर हो जाता था। सहाबा किराम के पूछने पर कि या रसूल अल्लाह, दूसरे लोग तो बादल को देख करके खुश होते हैं और आपका चेहरा मुतगय्यर हो जाता है, आप परेशान हो जाते हैं, इसकी वजह क्या है? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे इस बात पर इत्मीनान नहीं है कि इस बादल के अंदर अल्लाह का अजाब है या इसके अंदर बारिश होगी। जब बारिश हो जाती थी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे अनवर मसर्रत से चमकने लगता था कि अब इसके अंदर अजाब नहीं है। बड़े अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होते थे और इत्मीनान हो जाता था। तो ये अस्हाब मद्यन और अस्हाब ऐका ये सब के सब उस बादल के नीचे गए। जब ये लोग गए तो अल्लाह ताला ने उस बादल से आग की बारिश बरसा दी। आग की बारिश ऐसी बरसी कि सब लोग खाक होकर के रह गए और उसी वक्त सब ये लोग हलाक और बर्बाद हो गए। तो अल्लाह ताला ने इस कौम को आग के शोलों के जरिए बर्बाद किया। और ऐका कहते हैं घने जंगलों को, ये लोग चूंकि घने जंगलों के अंदर रहते थे और इतने घने जंगल थे कि दरख्तों के जो इनके जो दरख्त थे उन दरख्तों में आपस में जोड़ था, मिले हुए पूरे दरख्त थे, गोया कि ये सरसब्ज शादाब इलाका था, खुशहाली थी और नहायत ही ये पुरसकून जिंदगी गुजारते थे। लेकिन अल्लाह ताला की नाफरमानी करने की वजह से अल्लाह ताला ने इस कौम के ऊपर आग का अजाब भेजा और सब के सब लोग जल करके भस्म हो गए। ये तो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का तस्किरा हुआ। दूसरे नबी हजरत सारे अलैहिस्सलाम हैं। जिस बस्ती में हजरत सारे अलैहिस्सलाम की कौम बस्ती थी उस बस्ती का नाम हिजर था। उसी बस्ती के नाम पर इस सूरत का नाम रखा गया, सूरतुल हिजर। जिस बस्ती के अंदर ये लोग बसते थे ये बस्ती भी मदयन के इलाके में थी। ऐका और मदयन भी अरब जो शाम के इलाके में ये बस्तियाँ थी। ये सब बस्तियाँ आपस में मिली जुली हुई थी, तो हजरत सारे अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इनकी कौम की हिदायत के लिए इनको भेजा और इनको बड़ी कोशिश की समझाने की, हर मुमकिन कोशिश की कि किसी तरीके से ये लोग बाज आ जाएं, शिर्क से ये लोग तोबा कर लें, गुनाहों से तोबा करके अल्लाह की तरफ रुजू कर लें। लेकिन उन लोगों ने बात मान करके नहीं दिया। आखिर में वो लोग कहने लगे, ए सारे अलैहिस्सलाम, अगर आप नबी हैं, अल्लाह के बरहक सच्चे नबी हैं, तो आप कोई मौजज़ा दिखाइए। अगर आप सच्चे नबी हैं, बरहक नबी हैं, तो आप कोई मौजज़ा दिखाइए। तो हजरत सारे अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुमको क्या मौजज़ा चाहिए, किस मौजज़ा का तुमको ख्वाहिश है? तो उन लोगों ने कहा कि सामने जो पहाड़ी है उस पहाड़ी में से गाभिन ऊँटनी निकल जाए और निकलते ही वो ऊँटनी बच्चा दे दे। ये वाकया बहुत सारी सूरतों में बयान किया गया है, सूरह आराफ के अंदर, सूरह हूद के अंदर, सूरह हामीम सज्दा के अंदर, बहुत सारी जगहों पर बयान किया गया है। मुख्तसर सिर्फ बयान करता हूँ। ये कौम ऐसी कौम थी जिनको अपनी ताकत पर बड़ा नाज था, बड़ा गुर्रा था। ये लोग बड़े अकड़ते थे और कहते थे, वकालू मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हमसे ज़्यादा ताकतवर कौन कौम है, यानी हमसे ज़्यादा कोई ताकतवर कौम है ही नहीं। जीन रोड के एतबार थे, बड़े तवीलुल क़ामत थे, लंबे चौड़े थे, यहाँ तक कि खुद कुरान के अंदर अभी मैंने तर्जमे में पढ़ा, ये लोग पहाड़ों को तराश तराश कर मकान बनाते थे, प्याले लोटे कुर्सियाँ पहाड़ों को तराश चढ़ा कर, इतनी ताकत थी कि हाथों से तराश चढ़ा चढ़ करके पत्थरों से ये जो है इस्तेमाल की चीज़ें बनाया करते थे। आजकल जो है बहुत सारी वीडियो जो है दस्तियाब है, उन वीडियोस के अंदर जो माहिरीन हैं उन माहिरीन ने इन इलाकों का जो है जायज़ा लिया है और उसको वीडियो बनाया है और उनके बर्तन वगैरह ज़मीन से खोद खोद करके निकाला गया है। मगरबी माहिरीन साइंसदान वगैरह इन इलाकों की तहकीकात कर रहे हैं कि कौम समूद कहाँ बसती थी, कौम हूद कहाँ बसती थी, तो उस उनके बर्तनों को दिखाया गया है, पत्थरों के बर्तन हैं, कुर्सियाँ हैं, इस्तेमाल की अशिया है। इतनी ताकत अल्लाह ने इनको अता फरमाई थी, लेकिन इनकी ताकत और हुकूमत और दौलत के बावजूद ये लोग अल्लाह की नाफरमानी करते थे। तो अल्लाह ताला ने सारे अलैहिस्सलाम को भेजा तो इन लोगों ने मौजज़ा का मुतालबा किया। क्या भी मौजज़ा? वो मौजज़ा ये था कि सामने वाली पहाड़ी से ऊँटनी निकले और निकल करके फौरन वो बच्चा दे दे।
चुनाचे सारे अलैहि सलाम से अल्लाह ताला से दुआ मांगी, वो पहाड़ की चट्टान फटी और फट करके उसमें से गाभिन ऊँटनी निकली और निकल करके उसने बच्चा जन्म दिया। सारे अलैहि सलाम ने फरमाया कि देखो भाई, तुम लोगों ने वादा किया था कि अगर ये मौजज़ा मैं दिखाऊँगा तुम लोग ईमान ले आते, तुम लोगों ने वादा किया, अब ईमान लाओ। उनमें से बाद लोग तो मुसलमान हो गए, ये मौजज़ा देख करके बाद लोग मुसलमान हो गए, लेकिन ज्यादातर लोग अपने वादों से फिर गए। उन लोगों ने ईमान कबूल करने से नऊज़ुबिल्लाह इनकार कर दिया, हम लोग ईमान नहीं कबूल करते। ईमान कबूल करने के करीब भी जो लोग जाते थे तो उनको भी वो ये लोग रोकते थे कि ईमान कबूल मत करो, डराते थे, धमकाते थे। तो बहुत सारे लोगों को इन्होंने रोक दिया कि ईमान कबूल मत करो। उसके बाद सारे अलैहिस्सलाम ने कौम से कहा, खिताब करके, देखो ये अल्लाह की निशानी है, नाकतुल्लाह है, अल्लाह की निशानी है, इस ऊँटनी को और इसके बच्चे को तुम लोग तकलीफ मत पहुँचाना, अगर तुमने तकलीफ पहुँचाई तो तुम आज़ाब शदीद के मुस्तहिक हो जाओगे। कुरान के अंदर सूरह आराफ के अंदर है कि ये अल्लाह ताला की निशानी है, इसको हाथ मत लगाना, इनको तकलीफ मत पहुँचाना, अगर तुमने तकलीफ पहुँचाई तो तुम अल्लाह के आज़ाब के मुस्तहिक हो जाओगे। तो जो वहाँ एक कुआँ था, कुआँ अभी भी मौजूद है, वो उस कुएँ में पानी पीने के लिए जो इंतज़ाम था, पानी था, हज़रत सारे अलैहिस्सलाम ने बारी लगा दी। वो ऊँटनी जो थी अल्लाह की निशानी, इनकी बारी में ये जा करके एक दिन में पूरा पानी पी जाती थी ये ऊँटनी। तो अब जाहिर बात है लोगों को तकलीफ़ होती थी, सारे अलैहिस्सलाम ने बारी लगा दी, देखो एक रोज़ तुम लोग पानी लेना और एक रोज़ ये अल्लाह की ऊँटनी है ये पानी पिएगी। तो ऐसा बारी हो गई, लेकिन उन लोगों को इससे भी तकलीफ होने लगी। एक आदमी जो किजार नाम का आदमी था, उस आदमी ने हजरत सारे अलैहिस्सलाम की उस ऊँटनी को कत्ल कर दिया। कत्ल करते ही, जैसे ही उस ऊँटनी को कत्ल किया, कत्ल होने से पहले पहले चिंघाड़ उसने मारी, जोर की चीख मारी, और वो जो उसका बच्चा था वो बच्चा पता नहीं कहाँ चला गया, गायब हो गया। शायद उसने अपने बच्चे को आवाज़ लगा करके कहा होगा कि तुम यहाँ से अब चले जाओ, मुझको तो कत्ल कर दिया है, मैं तो कत्ल हो रही हूँ, तुम यहाँ से चले जाओ, बच्चा तो गायब हो गया। सारे अलैहिस्सलाम को जब मालूम हुआ कि उस ऊँटनी को, अल्लाह की निशानी को, इन लोगों ने कत्ल कर दिया, इतना मना करने के बावजूद भी वो लोग नहीं रुके, तो हजरत सारे अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तीन रोज़ के अंदर अंदर अब तुम्हारे ऊपर अल्लाह का अजाब आएगा, इसके अंदर कोई जो है तखल्लुफ नहीं होगा, वादा खिलाफी नहीं होगी, तुम लोग जान लो अच्छी तरीके से अल्लाह का अजाब तीन दिनों के अंदर अंदर आएगा। चुनांचे उनके चेहरे तीन दिनों में बदलने लगे, पहला दिन तो चेहरा उनका जो है काला हो गया, फिर सुर्ख हो गया, फिर जो है दूसरा रंग उसका बदल गया। तीन दिनों के बाद अल्लाह की तरफ से एक चिंघाड़ आई, ज़बरदस्त आवाज़ आई, उस ज़बरदस्त से उसके कलेजे फट गए, और उस जो है चिंघाड़ ने उस तमाम नाफरमान लोगों को हलाक कर दिया, सब के सब लोग बर्बाद हो गए, नामो निशान मिट गया। ये जो मकाम है अरब मुल्कों से बिल्कुल करीब तबूक के इलाके में ये मकाम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ग़ज़वे तबूक के मौके पर तशरीफ़ ले जा रहे थे रूम के बादशाह से और रूम के लश्कर से लड़ने के लिए, मुकाबला करने के लिए, तो इस इलाके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुजरने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चेहरे अनवर पर कपड़ा डाल लिया, चेहरे को ढक लिया, और सहाबा किराम से फरमाया कि देखो ये वो मकाम है जहां अल्लाह का अजाब आया था और कौम सारे इस मकाम पर हलाक हुई है, तुम लोग बर्क रफ्तारी के साथ यहां से गुजर जाओ, तेज़ रफ्तारी के साथ गुजरो। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेज़ रफ्तारी से गुजर गए और उस कुएँ से पानी लेने से मना कर दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कुएँ का पानी इस्तेमाल करने से मना किया, जिस कौम के ऊपर अजाब आया था उस पानी के इस्तेमाल करने से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को रोक दिया। लेकिन बाद सहाबा किराम बेखबरी में, मालूम नहीं था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हुक्म, उनको मालूम, बड़ा लश्कर था 30,000 का लश्कर, जाहिर बात है हो सकता है सबको ये इल्म न हुआ हो। तो बाद सहाबा किराम ने उस कुएँ का पानी निकाला, निकाल करके आटा गूंदा, सारन वगैरह बनाया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबा किराम से फरमाया कि ये आटा जिसको तुमने उस पानी से गूंदा है और जो तुमने सालन बनाया है, ये सालन तो उलट दो, फेंक दो, और आटा ऊँटों को खिला दो,
क्योंकि उस कौम पर अजाब आया, उसी की निशानी ये कुआं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूर जा करके उस इलाके से दूर जा करके क़याम फरमाया और उस इलाके से तेजी के साथ गुजरने का हुक्म दिया। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था। जिस कौम पर अजाब आया था उस कौम के उस इलाके से जब गुजरते थे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम को कहते जल्दी से गुजरो कि हम लोग भी अजाब के अंदर मुब्तला ना हो जाए। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था। जबकि अल्लाह ताला ने वादा कर रखा था कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक आप उस कौम में जिंदा हैं उस वक्त तक इन लोगों का अजाब के अंदर मुब्तला नहीं किया जाएगा। इसके बावजूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खौफ ये था, खौफ इलाही ये था कि उस इलाके से गुजरते हुए आपका चेहरा मुतगय्यर हो जाता था, आप चेहरे अनवर को झांक लेते थे कि कहीं जो है हम भी अजाब के अंदर मुब्तला ना हो जाएं। ये खौफ खुदा का असर था। हम लोगों के दिलों के अंदर भी खौफ खुदा पैदा होना लाजमी है। बगैर खौफ खुदा के दुनिया की मोहब्बत न तो निकल सकती है न तो जो है हम गुनाहों से बच सकते हैं। खौफ खुदा पैदा होगा तो ही हम शरीयत के ऊपर चल सकते हैं और गुनाहों से बच सकते हैं, दुनिया के फरेब से और जो है दुनिया के फितनों से हम बच सकते हैं। और फिर आखिर में जो अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनकी कमाई, उनकी दौलत, उनका माल, उनकी हुकूमत किसी को भी काम नहीं आई, इतनी ताकत कुव्वत होने के बावजूद आखिरी आयत जो पढ़ी गई कि उसके किसी काम के नहीं आई वो हुकूमत, ताकत, दौलत, माल, कोई भी काम नहीं आया। हमारा भी काम नहीं आएगा जब उन लोगों के काम नहीं आया। असल में ये बताना कुफ्फारे मक्का को है, कुफ्फारे मक्का को, देखो तुम लोग उस इलाके से गुजरते हो, अल्लाह की निशानियां तुम लोग अपनी आंखों से देखते हो। शाम का सफर करते थे मक्का के काफिर लोग, मुशरिक लोग, तो उन इलाकों से गुजरते हुए कौम समूद और असहाब मदियन के खंडरात को, उनकी निशानियों के लोग अपनी आंखों से देखते थे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम उनकी निशानियों को, खंडरात को, उनकी बर्बादी और तबाही के निशानात को और उनके आसार को अपनी आंखों से देखते हो, देखने के बावजूद भी तुम लोग नहीं मानते हो, तुमको नसीहत नहीं मिलती, तुमको इबरत नहीं मिलती। तो कुफ्फारे मक्का को इसके अंदर इबरत भी दिलाई गई है। इसी इबरत को हम लोगों को भी हासिल करना चाहिए। ये सिर्फ कुरान कुफ्फारे मक्का के लिए नहीं उतरा, हमारे लिए भी उतरा है कि जिन चीज़ों से वो लोग हलाक और बर्बाद हुए अगर वही काम हम करेंगे, वही अमल हम करेंगे तो अल्लाह ताला का हमारे ऊपर भी वही अजाब आएगा। ये अलग चीज़ है कि हम बर्बाद पूरे के पूरे ना हो, लेकिन अजाब आएगा और आ रहा है, उसका मुशाहदा हम कर रहे हैं। अल्लाह से दुआ, अल्लाह हम सबको सुनने ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, व अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता।